बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसरानी इलेक्ट्रिक स्टोर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। ये ऑटोमेटिक किन वुड की वॉशिंग मशीन है 10 kg वेट के साथ 1600 RPM। इसकी सारी डिटेल वीडियो के अंदर, इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है, कोई हिस्सा स्किप नहीं करना। किन वुड की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, फुली ऑपरेशनल और फंक्शनल है, साफ़ सुथरी है, एनर्जी सेवर है, ग्रे कलर जैसा कि आप दोस्त देख सकते हैं, कोई रस्ट नहीं है, इसको रिपेयर भी नहीं किया गया, इंतहाई एहतियात के साथ इस्तेमाल किया गया है। I8 इस्लामाबाद इसकी लोकेशन है। 60,000 रुपये इसकी डिमांड है। अगर आप दोस्तों की समझ के अंदर आती है, लेना चाहते हैं, तो इसके ओनर की डिटेल आप दोस्तों को पहले कमेंट के अंदर मिल जाएगी, आप उससे मज़ीद डिटेल ले सकते हैं। इस तरह के मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।